साइलेंट एयरवे इरिटेंट। सबसे पहले इस पोल्यूशन को समझते हैं। वक्त के साथ हमारे शहर में पोल्यूशन काफ़ी बढ़ चुका है। PM2.5, PM10, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड सीजनल ट्रांजिशन के दौरान काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं और ये अब हम नॉर्मल ही मान रहे हैं। पार्टिकुलेट मैटर एक्सपोजर से खांसी, छींकें, ब्रोंकाइटिस, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, ये सब कुछ सिग्निफिकेंटली बढ़ जाता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्लियरली बोला है कि लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म पोल्यूशन एक्सपोजर दोनों ही मल्टीपल हेल्थ प्रॉब्लम्स को ट्रिगर कर सकते हैं। एयर पोल्यूशन एयरवे लाइनिंग को डैमेज करता है, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ाता है और इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइंस रिलीज करता है। इसका मतलब यह है कि आपकी एयरवे की लाइनिंग कॉन्स्टेंटली इरिटेटेड स्टेट में चली जाती है। जब लाइनिंग इन्फ्लेम होती है तो कफ रिफ्लेक्स का थ्रेशोल्ड कम हो जाता है, मतलब हल्का सा इरिटेंट भी आपको खांसी ट्रिगर कर सकता है। एक और इम्पॉर्टेंट मैकेनिज्म है म्यूकोसिलियरी क्लियरेंस का स्लो डाउन हो जाना। यानी क्या होता है ये म्यूकोसिलियरी क्लियरेंस? क्या होती है? हमारे लंग्स में अंदर छोटे बाल जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, छोटे छोटे, बिल्कुल माइक्रोस्कोपिक, जो म्यूकस और जर्म्स को लगातार बाहर निकालते रहते हैं। जैसे आपकी नाक में आप बाल देखते हैं ना, वैसे ही लंग्स में इसका माइक्रोस्कोपिक वेरिएंट है जो कंटिन्यूअसली ये बाहर निकालता रहता है आपकी बलगम को। पोल्यूशन इनकी फंक्शनिंग को बिल्कुल स्लो कर देता है। तो इसका रिजल्ट ये है कि म्यूकस हमारे लंग्स में जमा होता रहता है, बलगम हमारे लंग्स में जमा होती रहती है और इससे कफ परसिस्टेंट बन जाती है। सेकेंड फैक्टर जो है वो है वायरसेस। जो सीजनल रेस्पिरेटरी वायरसेस होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट वेरिएंट है, क्योंकि हर सीजनल ट्रांजिशन में इन्फ्लुएंजा, RSV, राइनो वायरस, ये सारे पैथोजन सर्कुलेट करते ही रहते हैं और ये वायरसेस हमारी एयरवे इन्फ्लेमेशन को 2-3 हफ्तों तक इन्फ्लेम्ड रख सकते हैं। इवन जब फीवर चला जाता है तो भी इन्फ्लेमेशन परसिस्ट करती है। वायरस जब पूरा इरेडिकेट हो गया, खत्म हो गया, उसके बाद भी जो हमारा इम्यून रिस्पॉन्स है वो एक्टिव रहता है, जिससे पोस्ट वायरल कफ डेवलप हो जाती है। इसका क्या मैकेनिज्म है पोस्ट वायरल कफ का? वायरस जो है वो एयरवे नर्व एंडिंग्स को हाइपर सेंसिटिव बना देता है। ये नर्व्स फिर नॉर्मल टेम्परेचर चेंज जैसे कि सीजन में होता है, या डस्ट या थोड़ी सी ठंडी हवा से भी एक्टिवेट हो जाते हैं। इसको हम कई बार कफ हाइपर सेंसिटिविटी सिंड्रोम भी कहते हैं।